नॉर्मल साइज के रूबिक्स क्यूब से हमने बहुत खेल और भाई पीछे हट जा। आज ले आए हम इस दुनिया का सबसे बड़ा रूबिक्स क्यूब। और वैसे तो इसकी डिटेल अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, देखनी है तो पिन कमेंट देख लो, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको टर्न करके देखने वाले हैं। आई थिंक इसमें चेकर बोर्ड पैटर्न बनाते हैं। ओ यार इसकी टर्निंग बहुत ज़बरदस्त है। ओ भाई जूं ही कहा टर्निंग ज़बरदस्त है, टर्न ही नहीं हो रहा, हो गया। और ये रहा इस पे चेकर बोर्ड पैटर्न। ओ भाई यार इसकी डिटेल वीडियो जाके देखो, पिन कमेंट में लिंक है, उसमें हमने इस पजल को सॉल्व भी किया यार। इस पे चेकर बोर्ड बना के देखते हैं कि कंपैरिजन में कैसा लगता है। सब्सक्राइब।